अस्सलाम वालेकुम जी। तो आज की हमारी वीडियो इंतहाई अहम है और वो इस हवाले से जिन बच्चों का अभी कनाल पटवारी की टाइपिंग टेस्ट की डेट्स नहीं आई वो बच्चे क्या करें, क्योंकि आप लोगों की बहुत हिम्मत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। सन 2023 31 जुलाई लास्ट डेट थी पिछले साल अप्लाई करने की, और अब जो है ना जुलाई सन 2024 आ चुका है और अभी तक आप लोगों की टेस्ट की डेट्स नहीं आई। तो आप लोगों की डेट्स कब आएंगी, आपको अभी क्या करना चाहिए, जो आप लोग टाइपिंग कर रहे हैं आप लोग के लिए आगे नेक्स्ट प्लान क्या होना चाहिए, इंशाल्लाह हम इसी छोटी सी वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर पहली दफ़ा हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जितनी भी वीडियोस आप तक टाइमली पहुंच सके। और दूसरी बात यह है सबसे अहम, जो हमारे पास 22 जुलाई को इंटरव्यू है उसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इंटरव्यू का रियल एक्सपीरियंस उसके ऊपर मैंने वीडियो बना दी है, आप उसको जाकर जरूर देखें। और आपके डॉक्यूमेंट्स कैसे वेरीफाई हो रहे हैं आप उसको भी जाके ज़रूर देख सकते हैं, आपको इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इसके अंदर जी। तो आते हैं हम हमारे टॉपिक की तरफ जी। तो आप लोग जिन बच्चों का अभी तक टाइपिंग टेस्ट नहीं हुए उनका 95% तक चांस है कि उनके अगस्त में टेस्ट हो जाएंगे। जो है ना हमारे पास 5 अगस्त के बाद इंशाल्लाह आपके टाइपिंग टेस्ट की डेट्स आ जाएंगी और आपका टाइपिंग टेस्ट तो हो जाएंगे। यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट मसला नहीं है। जब आप इंटरव्यू के अंदर पूछे जाने वाले क्वेश्चन जब देखेंगे ना तो आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैं आपके वो वीडियो की जो लिंक है वो चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगा और यहाँ पर बायो के अंदर भी लिंक लगा दूंगा और ऊपर ये जो आई बटन के अंदर आपको भी वो मिल जाएगा। तो मैंने जो इंटरव्यू की तैयारी करवाई हुई अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इरसा क्या होता है, वाटर अकड़ क्या है, उसके बाद लॉन्गेस्ट कनाल कौन सी है, तावान क्या है, बयाना क्या है, खेवट क्या है, खतूनी क्या है, और सारी चीज़ें मैंने इंटरव्यू के अंदर सेशन के अंदर ऑलरेडी करवाई हुई हैं। तो वो आपको वहाँ से सारे क्वेश्चन आंसर मिल जाएगा। वाटर अकड़ क्या हुआ, सारी चीज़ें, और आप डिप्लोमा कैसे वेरीफाई करवाएंगे उसके ऊपर भी मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, आप जाके वो ज़रूर देखें। और आप लोग मायूस ना हो, देखें जी आप लोगों की बहुत हिम्मत है, ये मैं इस बात का आपको क्रेडिट देता हूँ कि आप 1 साल से टाइपिंग कर रहे हैं और आप लोग लगे हुए हैं, आप लोग ने ढीले नहीं पड़े, आप लोग आपको मुसलसल कंसिस्टेंटली आप एफर्ट कर रहे हैं। तो ये आप लोगों का बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए एक अच्छी बात है, आपके कॉन्फिडेंट होने की, आपकी साबित कदम होने की ये बहुत बड़ी मिसाल है। यहाँ पर मोहम्मद बख्श जो है ना वो फरमाते हैं कि जैसे कि आपको पता है अब आप फंस चुके हैं इसके अंदर, अब आप यहाँ से भाग नहीं सकते क्योंकि अभी आपका टाइपिंग टेस्ट आने वाला है। तो अगर आप अभी छोड़ेंगे तो आपका सारा किया करा जो आपने पिछले 1 साल में किया वो ज़ाया हो जाएगा। तो अभी आपने बिल्कुल इसको छोड़ना नहीं है। अगर आप पहले फ़र्ज़ करें 5 घंटे कर रहे हैं तो उसको आप कम कर लें, थोड़ा सा टाइम कम कर लें, लेकिन आप करते ज़रूर रहें, इसको बिल्कुल छोड़ना नहीं है आपने। अगर अब छोड़ेंगे तो आप गेम से बाहर हो जाएंगे। जैसे मोहम्मद बख्श फरमाते हैं ना कि जब जो गन्ना चला जाता है ना बेलने के अंदर, वो कहते हैं जी फंस गई जान शिकंजे अंदर, फंस गई जान शिकंजे अंदर जू वेलने दे विच गन्ना, रोनू क्या हुन रे मोहम्मद हुन रहते मन्ना। इसका मतलब ये है कि जब गन्ना जो चला जाता है ना मशीन के अंदर, जब वो चलता है आगे मशीन, तो जब उसको पीसते हैं ना, क्रश करते हैं, तो अब कन्फर्म है कि वहाँ से जो रो है उसने बाहर आना ही आना है। तो सेम इसी तरह जब 1 साल हो गया पीपीएस ने आपको क्रश किया ना, तो अब आपने रोना ही रोना है क्योंकि आप परेशान हैं। अब आप कीबोर्ड तोड़ के थक गए होंगे, आप डेली टाइपिंग कर करके थक गए होंगे, आपके हाथों में निशान बन चुके होंगे बाजुओं पे जब आप वो टेबल पे रखते हैं। तो ये अब आप रो रहे हैं, फ़र्ज़ करें जी आप कह रहे हैं कि टेस्ट की डेट नहीं आ रही, क्या करें, इधर उधर की बातें कर रहे हैं तो परेशान हो रहे हैं। लेकिन मोहम्मद बख्श कहता है जब आपको मशीन में डाल दिया गया, अब आपका कन्फर्म है कि वहाँ से आपका रोना, आपका वहाँ से भागना। वो कहते हैं अगर अब आप यहाँ पर रुक गए ना तो अब मैं मानूंगा कि वाकई आप रियल वॉरियर हैं, आप रियल एक स्ट्रगलर हैं, आप रियल एक अचीवर हैं जी। वो कहते हैं ना जैसे कि रोनू क्या हुन रे मोहम्मद हुन रे ते मन्ना। मैं पूरा शेर आपको दोबारा सुना देता हूँ और इंशाल्लाह इसके बाद हमारी वीडियो ये कंप्लीट हो जाएगी। वो मोहम्मद बख्श क्या कहते हैं कि फंस गई जान शिकंजे अंदर जू वेलने दे विच गन्ना, रोनू क्या हुन रे मोहम्मद हुन रे ते मन्ना। ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। स्टे ट्यून, अल्लाह हाफिज़।